बहुत ज़्यादा स्लोपी है। रियाज भाई आज जाकर 8 बजे तक सोने वाले हो, राइट? करेक्ट। 6 घंटा फ्लैट। ओ माय गॉड। अरे स्लोप थोड़ा कम नहीं है? हाँ थोड़ा थोड़ा और स्टीप होता तो मजा आता, चैलेंजिंग लगता। थोड़ा इधर का भी दिख। 20 साल पहले हम लोग कारगिल चढ़े थे। इसका पाकिस्तानी मेजर का गोली में। पर वो तो घूम घूम के नीचे आ गया होगा, राइट? चल भाई खाली थोड़ा स्टेप्स है। ओह अच्छा, वो मास्क निकाल दिया यार। तो बेहोश हो जाता है। नाइस। ये तो हफ्ते में एक बार आएगा तो एक्सरसाइज करने का जरूरत ही नहीं। ये स्क्वाट, पुशअप, जॉगिंग, वॉकिंग सब एक साथ हो रहा है, राइट? आप बोल रहे थे रियाज भाई का पाँव। हाँ अभी हो जाएगा। अभी नीचे उतरते वक्त मेरा पाँव देख एकदम। हाँ मसली मसली। रियाज भाई अभी जिम जाने की जरूरत नहीं है। हाँ गिरिरोहण नहीं, पर्वतारोही। पर्वतारोही शिखरागामी। शिखरगामी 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 क्या है? शिखरगामी। पर अमोल भाई बर्थडे में आपको पता था कि आप इतना चढ़ोगे? पहले बहुत चढ़ के ओह अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, राइट? गुड। मंथली एक बार आना चाहिए इधर। अब क्या आनंद मेला ही कर, ऐसे ही कर। अभी 2 टावर चाहिए हमको। हाँ लोगों को ऐसे ही चढ़ने नहीं हो रहा है। कुछ लोग घुंघरू बांध के भी चढ़ रहे भाई साहब हैं, और टांगे भी कितना मोटे सूज गए हैं। वो दौड़ना लगा दे आपकी बात में। नेक्स्ट टाइम नितिन में हम भी एक लाते हैं। यार अपन भी लाते जरा। हाँ उसको बोलना है थोड़ी देर बांधने दे एक राउंड। हाँ आज वेदर अच्छा है। दिल की भी रखो चुपना बैठो गीत गाओ। मैं दिल में अब कौन है अजनबी, तुम मेरे साथ ना हो। दिल की भी रखो चुपना बैठो गीत गाओ। अमोल भाई हमारा पूर्वज वंशज। जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। छीन लेगा मोबाइल। अच्छा हुआ ना अमोल भाई आपका बर्थडे में? हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मतलब दैट्स अ वंडरफुल इवेंट। यस। दैट वाज अरेंज्ड। मास्क निकाल के पॉकेट में रख सकते हो। हाँ बस एक बार और आए क्या? किधर? वापस ऊपर जाके घूम के वापस आते हैं। चलो। ये जो वहाँ से आए हम लोग 80 डिग्री स्टीफ होगा, राइट? 70-80 डिग्री होगा, राइट? 80 डिग्री तो होगा। 70-80 होगा। हाँ? हाँ 70-75 होगा। यस यस यू गेस्ड इट वेरी परफेक्टली। ऊपर दिस इज 30। दिस इज 30-40। 30। रियाज भाई, रघु भाई पीछे रह गए। नो फीडिंग ऑफ मंकीज, फाइन अप टू 50,000 एंजल। इतना सस्ता रखा है नहीं? ये देखो मंकी को अगर खिलाओगे $50,000 फाइन है। कितना सस्ता है यार। तभी मंकी जितना सब दुगला पुगला छोटा छोटा है रे। रियाज भाई आप 12 बजे तक पहुंच गए घर।
हाँ 12 बजे तक अपना आप 12 बजे तक घर पे पूरा लेटे हुए हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। ये दिख रहा है सामने सीढ़ी, हाँ। बस 12 वहाँ बजने वाला है। अरे ये तो ऐसा कोई मंदिर चढ़ रहा है ऐसा लग रहा है। चलो ये शॉर्टकट चलते ना यार। हार्डेस्ट वे से चलता है। नहीं अरे या फिर मैं आपको आप फिर सोले टाइप का, आधे इधर जाओ आधे इधर जाओ, बाकी मेरे पीछे आओ। चलो ऐसे जाए, सेम थिंग है, सेम थिंग। नहीं बट ऐसा टफ है ना। मैं तो चाह सकता पर रियाज भाई नहीं आ सकते ना। नहीं यार ऐसा मेरे को चैलेंज दिया तो हैं? फिर आप तो तो चलो धीरे धीरे रुक रुक के चल जाएंगे। कि इधर से जाने से क्या है, उधर आइटम है अरे देखो तो सही, देखो तो सही। तो इधर से चलो ना। अरे अरे यार आइटम ये साइड ये बाजू से आ रहे थे। हाँ, चलो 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 चलो। क्या इधर बात तो कर सकते Of हैं, course. एक बार इधर चढ़ने लगेगा ना अपने को बात यस करना यस, वैसे 150 मीटर है तो ये और ये 600 मीटर है। बस 100 ही मीटर है, क्या बात। अच्छा चलो मेजोरिटी डिसाइड करो। अब ये है 500 मीटर 540 मीटर। ले तो बात एक ये है स्टीप, अरे रुक रुक के जा सकते हैं ना, रुक रुक के जा सकते हैं। हैं ये देखो यार रिवाज, ये देखो ऐसे ऐसे करा, फिर यहाँ रुक गए। तो चलो उधर तक जाके बोलो। अच्छा चलो आ जाओ, अरे मैं मजाक कर रहा हूँ। आ जाओ। 150 मीटर ओनली, 150 मीटर। धीरे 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 आ जाओ आ जाओ। अरे 150 मीटर बस यही है। चलो ऐसा नहीं है, लगता है मेरे को तुम लोग 4 लोग कंधे पे उठा के ले। देखो अमोल भाई अमोल भाई का बर्थडे है आज, उनको कोई रोक नहीं सकता। नहीं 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 ऐसा नहीं है। I was just trying to अमोल भाई पैदा हो गए अभी 2 घंटे हुए। बर्थडे का एनर्जी है, जोश है। लेकिन इधर क्राउड भी कम है, रियाज भाई सही बोल रहे थे। यार अपना एसडीबी में इससे कम स्टेयर है, एसडीबी में 17 फ्लोर तक जाओ, इससे भी कम है। ये तो पहुंच गए, नहीं वो छोटे स्टेप बट ये जैसे 9th फ्लोर तक हो बस। आपका फ्लैट तक है। अरे बस हो गया। नहीं यार तो ढूंढने आ जाओ ना इधर। क्या फोटो लेना है? हाँ फोटो आप चले वीडियो आ गया सर, ये देखो बात क्या है। वाह 1 सब ऐसे करो, ये ऐसे ऐसे। बिल थोड़ा कम हो जाए। मैं इनको वही बोला था, एक टाइम सब वाइफ्स को लेके आना चाहिए, फिर लाइफ टाइम अपने को रुकेगा नहीं। कर लेगा, जब भी बोलेगा हम लोग भूखे वाइफ करेंगे बट बच्चों को मुश्किल होगा। बच्चे को घर नहीं, बच्चे भी कर सकते हैं। बच्चों को धक्का मारना पड़ेगा। हाँ दे वोंट लिसन, लेवल से नहीं करना है। नहीं कर सकते नहीं कर तो सकते हैं बट धक्का मारना। थोड़ा ज़्यादा टाइम लेंगे और क्या। कर सकते थे आराम बच्चे बहुत फिट है हमसे यार। नहीं फॉर देम टू मेक दे डोंट सी अ नीड। मैं चढ़ के क्या कर, ऐसे होता पर्पस नहीं दिखता। क्या है कि वी कैन आइडेंटिफाई द पर्पस टू स्टे फिट और बियर पीना जैसे। अरे वो लिया क्या वहाँ पे जो लिखा है बुकितिमा पटेल फोटो आ गए, ले लो क्या? नहीं 160। जाना हाँ हाँ जाना पड़ेगा। हाँ तो अरे आपने यार इतने दिन सिंगापुर में रुका, हाईएस्ट पॉइंट कभी आए थे? ना आया ना इधर, एक बार आया 10 साल पहले आया। अच्छा अभी और हाइट 10 साल में हाइट बढ़ गया है अभी। सर मैं बोलेगा आज के दिन मैंने गिरियारोहण कर रखा। वाह, हाँ? सिंगापुर का हाईएस्ट पॉइंट है। हाईएस्ट पॉइंट हैं? वहाँ पे खड़े हो जाओ अमोल। वो उनका चल रहा है। अच्छा वो हाँ? इनको बोलो ना अपने फोटो ले। हाँ, बोलते हैं।
उनको लेना है $63.63 मीटर ही आया टॉप ऑफ मेरा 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 सबका लियो सब 3200 मीटर आप ले लो उसमें देखे मेरा देख के देख सुपर और किसका किसका हाँ, मेरा ले सकते नहीं चश्मा नहीं पहना और तुमचा है क्या और हाँ मैं व्हाट्सएप करूँ हाँ रेडी सर नहीं वो वाला आ जाएगा आप ऐसे ही ले लो हाँ अच्छा सॉरी रेडी क्या बात है मस्त है नीला नीला नितिन आप लो मैं आप- नील नितिन मुकेश कुछ पोज दो बैग निकालो यार आप तो ऐसा ऐसा पोज रहे ऑफिस में हो बैग निकालो अरे उस पे नहीं हाँ हाँ भाई आपकी तरह हम इंस्टाग्राम चैंपियन नहीं है अरे ले लो यार उनको देखने लोग आते हैं यार डालना नहीं पड़ता चलो चलो क्या मस्त टाइम और है waiting। भी चांद दिखा हाँ, कितना मस्त ज्यादा ही ये हो रहा है क्या चमक रहा है हाँ, अभी पूरा रिफ्लेक्शन आंख में चश्मा पहनना पड़ेगा मुझे शाइनिंग इतना आगे देखो ये फिट वाले थक रहे हैं अरे यार ये फिर से स्टेप से यार आप आ गए तो फिर वापस थोड़ी जा सकते जांगों की बलात्कार है। बोल रहा हूँ, सब लोग 3 घंटा लेट आपका भी वैसे ही है क्या यार 6 बजे जॉगिंग के लिए मिलो यार ब्लॉक के नीचे श्योर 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 चलो दम में सबकी टांग दुखने वाला है आज राइट आज घुटनों के ऊपर टांग और सब कुछ दुखेगा टांगों की रघु भाई तो करते हैं वो बोली कौन सी एक्सरसाइज करते हैं रघु भाई टांगों की टांगों वाली वो नहीं स्क्वाट कौन सा करते हैं अपन लंजेस तो करते ही हैं देख के देखिए भाई टांगों की गुस्ताखिया पहले ये स्टेप फिर भी कम माफ जो आपने हो। किए हैं ना, वो ज्यादा स्टीप था ये देखो पहलवान जो दौड़ लगा रहा है इसको जो विलन है वही याद है विद्या बल विद्या सिन्हा एक हीरोइन थी नितिन भाई को पुराना मूवी बहुत याद है यार ट्रेडिशनल चीजें याद रखो नितिन भाई को इंजीनियरिंग वाइवा ने एक सवाल पूछा इंजीनियरिंग में वाइवा होता था क्या यार मेरा फर्स्ट अरे। सेकंड ईयर में होता था नहीं होता है मेरे होता था ना लैब में खतरनाक भाई एक्सटर्नल वाला है कि मार लेते थे हाँ मेरे को 11 12 से याद आ रहा है इंजीनियरिंग में केमिस्ट्री में वाइवा होता था बाहर से कुछ आता था बोर्ड में हाँ बट इसमें भी फॉर दिस आल्सो हाँ इंजीनियरिंग में भी होता लैब में हाँ लैब में होता लैब में 10% या 15% वाइवा के वाइवा में साला वो टीचर लोग नीचे दिखाते हैं हाँ जैसे लेने इंडिया में पहले के रियाज भाई देखो देखो कितना कैसे कैसे बूढ़ी लोग भी जा रहे हैं नहीं अपना इवन इंटरव्यू लेते वक्त भी मेंटालिटी रहता है कि मैं ऐसा डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछूंगा कि सामने वाला बोलेगा नहीं। फोटो ले लो फोटो निगम भाई थोड़ा सेंटर में आ जाओ ओके 1 2 3 स्माइल ओके थैंक यू सर इट्स ओके ऐसा लगा कि शायद यहाँ से रास्ता निकल आएगा तो हम घुस गए रातों में हमारी सबकी हमें लगा कि साला कोई नहीं है हम ही तो चूतिए बैठे हैं यहाँ पे तेरे बोला तेरी सिगरेट के चक्कर में घुसा है। ये क्या हो गया कहाँ घुसा है अब रेगुलर ढूंढ रास्ता तो वहाँ पे बहुत देर तक ऐसा तो बहुत देर मतलब 15-20 मिनट में ऐसा लगा बहुत देर हो गई है क्योंकि ऐसा लगा पता नहीं कौन से जानवर रहेगा और एकदम अंधेरा रात में यहाँ फंस गए तो आप कहाँ से निकलोगे यार ना स्ट्रीट लाइट है ना कुछ है तो उधर एकदम अंधेरा फिर हम लोगों ने दौड़ लगानी शुरू की थी यहाँ एग्जिट ये खत्म हो गया क्या डेयरी फार्म
अपने आगे है ना। बस है। नहीं ऐसा जंगल काफी जगह है यहाँ पे ऐसी ट्रीज। अच्छा, बट ये जो है ये ओरिजिनल जंगल। वो वाला बकवास है। मैक्रिके वाला अपन गए थे ना तो ज़्यादा ही वो पार्क ही है एक। कर रहा सुमड़ी डीजल इंजन निकला देखा। एक्चुअली वहाँ पे रास्ता कहाँ जाने का तो क्या है, चलो हाँ उधर नहीं अभी इधर निकलते हैं ना। अब आप पहुंच गए। स्टेशन जाने तो उसका स्टेशन जाना है तो और आगे निकलना। यहाँ से जाएंगे तो टैक्सी ले सकते हैं। हाँ टैक्सी अरे 2 टैक्सी करना पड़ेगा। एक टैक्सी तो चलता है। तो लेकिन सॉल्ट बियर, दिस इज द व्हीट बियर। चलेगा आपको ना कॉल तो उसको सस्ता वाला बहुत ये हमारा 5-4 वाला। ये वीडियो ले रहे हैं। पैसे तो बचाना पड़ता है। मैं बोल क्या हो गया? नहीं ही ऑलरेडी ऑर्डर। अभी 2 मिनट रुको। ठीक है सब आप ही ने पे किए तो हाँ इसलिए मैं नहीं जा रहा। उसको अभी खाना भी आएगा। ये कौन सा बियर बताया आपने? अभी नहीं कार्लसबर्ग कौन सा बियर होता है, ये कौन सा बियर होता है? कार्लसबर्ग अपना कोपेनहेगन का बियर है, डेनमार्क का। वो मॉल्टेड है, मॉल्ट वाला है। दिस इज ये व्हीट बियर है। व्हीट बियर। तो इसके लिए थोड़ा माइल्ड है, वो थोड़ा सा बिटरनेस है। हाँ बट वो टैप का होएगा ठंडा और उसमें ठीक रहेगा। फ्रेश बियर एकदम पुराने। नितिन भाई बिल्कुल उसका साइंस। मुझे याद है 2015 में मुझे एक अच्छा खासा डिफिकल्ट प्रोजेक्ट मिल गया। वंस मैं जा रहा था सिंगल साइड में, मैं नया था सिंगापुर में, और मेरे बॉस ने बोला कि इसकी नौकरी जाएगी, ठीक है, तो मुझे डाल दिया प्रोजेक्ट में। और मैं जैसे तैसे कर रहा हूँ। चांगी वाला भी मेरे मत्थे आ गया। एक तो मुझे पता नहीं समझ नहीं था चांगी वाले की वो PM वहाँ चली गई मैटरनिटी में, तो मैंने अपने ऊपर ले लिया। मुझे चाइनीज़। अब क्या हुआ कि एक दिन मैं उधर जा रहा था MRT में जा रहा था, तो अचानक से मुझे लगा कि यार उसकी वाइब्रेशन से मतलब मुझे अनईजी फील हुआ। I got down from the MRT just to relax. But overall, for a team, he does do well. He's mild. नहीं इधर वाला चम्मच नहीं है, मारेगा। Extra है ये नहीं ये ऐसा लेने के लिए ये तो डाउन। You can use this. आपने डाला है ना ले हाँ, वो ऐसा होता है। समझना पड़ता है। तो कंप्लेन करोगे तो क्या होगा? दिस इज दाल मखनी और ये पनीर। ले लो ले लो। No, but मैंने बोला यार ये तेरा कमेंट जो है थोड़ा रेशियल है। मैं नहीं हूँ। I just like the culture. Anglo-Indian. Not just Goan are Luso-Indians, Portuguese. I'm talking about Anglo-Indians. 1947 में बहुत सारे Anglo-Indians छोड़ के ऑस्ट्रेलिया और UK चले गए, कनाडा। ऑस्ट्रेलिया जो भी बना है, it is because of Anglo-Indians. Lot of Scottish also. Lot of Anglo-Indians have made Australia what it is now. But some Anglo-Indians आधा छोड़ के गया, आधा रह गया इंडिया में, और वो लोग के लिए रिजर्वेशन था। जवाहरलाल नेहरू ने प्रॉमिस किया था कि आप लोगों के लिए रिजर्वेशन, इसके लिए आप देखोगे जो भी एयर इंडिया में रेलवेज में Anglo-Indians used to control the railways. Oh, Yeah, 80% of the Anglo-Indians were in India. I know only Tom Walter. No. Indian Railways Anglo-Indian के पास था। इंडियन पोस्ट एंड टेलीग्राफ और दाल मखनी फॉरेस्ट ऑफिसर जो थे वो सब साला मस्त है दाल मखनी यार, लेकिन खाने रहो। अच्छा 1960s में क्या हो गया, वो लोग ने रिजर्वेशन हटा दिया ये लोग के लिए, और रिजर्वेशन चेंज किया दलित लोगों को। 1960s में जो भी बच्चे कुछ एंग्लो-इंडियन थे सब निकल गए। हाँ ऑस्ट्रेलिया एंड ऑल। हाँ अब इस कॉमनवेल्थ कंट्रीज में निकल गए। एंग्लो इंडियन मतलब जो अंग्रेज और एंग्लो-इंडियन मतलब उसमें से एक कोई तो बहुत साल पहले ब्रिटिशर था।
ये पोर्चुगल जब गोवा का एलिब्रेशन हुआ दैट टाइम पोर्चुगल गिवन ऑप्शन यू कैन माइग्रेट टू इफ यू आर बॉर्न इन गोवा ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ पोर्चुगीज रूल 70 से पहले 63 So then you can हाँ so many people claim the passport and even France Pondicherry. born in Pondicherry yeah you can take the French citizen आप बोल रहे थे 10 बजे निकलेंगे मैं बोला 9 बजे निकलेंगे तो टाइम देखिए क्या होता है 2:15 बजे टाइम जस्ट फ्लाइज है